हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल पे फिर से एक बार स्वागत है दोस्तों। और शुक्रिया, आप सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें ज़रूर, लाइक करें, कमेंट करें, ताकि हमें और पता चले कि हम अपने वीडियोस को कैसे प्रेजेंट करें ताकि आपको वीडियोस अच्छे लगते रहे। और माफ़ी चाहूँगी कि इतना सारा टाइम हो गया है मुझे इस वीडियो को। एक हिसाब से अच्छा ही हुआ दोस्तों, क्योंकि ज़्यादा टाइम से मुझे पता भी चला है कि फ़ोन के फीचर्स के बारे में और इसकी बैटरी बैकअप कैसे काम करती है, इसका फेस लॉक कैसे काम करता है, एक्चुअल में ये ठीक है या नहीं। आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें दोस्तों, आपको सारी डिटेल्स है वो पूरी मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये है सैमसंग गैलेक्सी A30। अगर आपने मेरा वीडियोस नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप जाकर फिर से वो वीडियो देख लीजिएगा। तो हम इस बॉक्स को साइड में रखते हैं और अब बात करते हैं हमारे मोबाइल की। तो आइए हम इसे ऑन करते हैं दोस्तों। सैमसंग गैलेक्सी A30 पावर्ड बाय एंड्रॉयड। तो इसका फर्स्ट लुक कैसा है दोस्तों, तो आइए देखते हैं। तो ये हो गया हमारा फ़ोन स्टार्ट दोस्तों, और जैसे आप देख रहे हैं कि ये काफ़ी अच्छे से इंट्रो कर रहा है। इसका डिस्प्ले भी काफ़ी शार्प है दोस्तों। ये आपको इस वीडियो में नहीं दिखेगा क्योंकि मैं जैसे शूट कर रही हूँ वो थोड़ा कैमरा ब्लर हो गया, और हम अच्छे से ज़रूर और वीडियो बनाएंगे। तो आप वीडियो को ज़रूर देखते। सारे ऐप इंस्टॉल कर लिए, और अब जो अभी वीडियो देख रहे हैं वो स्विच ऑन के बाद से मैंने 2 दिन के बाद शूट किया है, ताकि मैं आपको पूरी डिटेल में बता सकूं कि ये बैटरी बैकअप कितना देता है, फेस अनलॉक बराबर है या नहीं, और इसके बाकी सारे फीचर्स को लेकर भी हम बात करेंगे। इसकी प्राइस दोस्तों, ये मुझे जो मैंने ख़रीदा है इसको, ये 16,000 रुपये में ख़रीदा है। तो आप अगर 16,000 में कोई फ़ोन ख़रीदना चाहते हो, आपका बजट है, तो ये बहुत ही अच्छा फ़ोन है दोस्तों, ज़रूर लीजिएगा। क्योंकि इसका फेस अनलॉक जो है, अब इसकी बात करते हैं फेस अनलॉक के बारे में, यानी जो हमारा फ्रंट कैमरा है उसके। दोस्तों ये इतना शार्प है और इतना बेस्ट काम करता है कि इसको आप जब नाइट में, यानी आप पूरी जो है लाइट वगैरह बंद करके भी आप इसको फेस अनलॉक पर रखते हो, तो ये क्विक फेस अनलॉक करता है दोस्तों। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है और मैं आपसे शेयर कर रही हूँ दोस्तों कि ये मेरे हिसाब से तो बहुत ही बेटर काम करता है। तो सोचिए आप, ये आपको हम बात करते हैं अब इसकी बैटरी बैकअप को लेकर। तो ये जो इसकी बैटरी बैकअप है दोस्तों, वैसे तो इसमें 4000 mAh की बैटरी दी गई है। तो ये अगर आप जैसे ओवर जो नेट यूज़ करते हैं उनके लिए कम से कम मिनिमम 6 से 7 घंटा बैटरी बैकअप देगा, अगर ये ओवर करते हैं तो। और अगर आप मीडियम डाटा यूज़ करते हैं तो ये आपको पूरा 1 डे बैकअप देगा दोस्तों, पूरा 1 डे का। नाइट, डार्क नाइट में भी फेस बहुत अच्छी तरीके से अनलॉक करता है। तो जैसे आप इसका डिस्प्ले देख रहे हैं दोस्तों, ये काफ़ी मतलब जो जैसे बॉक्स पे लिखा भी है कि ये HD है, फुल HD दोस्तों। तो आपको शायद ये इस वीडियो में इसका डिस्प्ले क्लियरिटी अच्छे से ना नज़र आए दोस्तों, लेकिन वाकई में सैमसंग ने फुल HD डिस्प्ले दिया है इसके अंदर जो है, तो बहुत अच्छे से वर्क करता है दोस्तों। तो आप जो है इसका फेस अनलॉक बहुत ही क्विक है दोस्तों। जैसे आप देख, मुझे नहीं लगता कोई फिंगरप्रिंट अनलॉक रखेगा, तो फेस अनलॉक बेस्ट है दोस्तों। मैं भी अपने फ़ोन में फेस लॉक ही यूज़ कर रही हूँ। सेटिंग देख रहे हो, यहाँ पर आपको मिलेगा दोस्तों कि आप जूम करके लेना चाहते हो या थोड़ा और ज़्यादा शॉट आपको चाहिए, तो ये जो है इस बटन पे आप क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली देखिए आप पीछे का जो बैकग्राउंड है वो बढ़ जाता है दोस्तों। और अभी मैं इस पर क्लिक करूँगी तो ये फिर से
जूम हो जाएगा और पीछे का बैकग्राउंड जो है वो आपको कम आएगा दोस्तों। तो ये डिपेंड करता है कि आप कैसा फ़ोटोग्राफ या फ़ोटो खींचना पसंद करते हैं, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा इसका फंक्शन यूज़ करना चाहते हैं दोस्तों। इससे कैमरे की क्लैरिटी आप देख रहे हैं दोस्तों कि काफ़ी अच्छी है, तो काफ़ी शार्प डिस्प्ले है दोस्तों इसका। कैमरा क्लैरिटी भी काफ़ी अच्छी है, इसका रिएक्ट एंगल भी दोस्तों काफ़ी अच्छा है। आपको फ़ोटोशूट्स वगैरह का शौक़ है दोस्तों तो ये आपके लिए बेस्ट है। और इसका डुअल रेल है, अच्छे क्वालिटी का अच्छा डिस्प्ले और अच्छा कैमरा नॉच और अच्छी बैटरी भी है दोस्तों इसमें। तो ओवरऑल सब मिला के अगर आप देखें तो ये कुछ बुरा फ़ोन नहीं है। मार्केट में वैसे फ़ोन आते जाते रहते हैं दोस्तों, लेकिन फिर भी सैमसंग का जो फ़ोन है वो कैमरे को लेकर काफ़ी अच्छा लगता है दोस्तों। और इसका डिस्प्ले भी बहुत ही HD है, तो देखने में मज़ा आता है दोस्तों। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताते रहे और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करते रहे दोस्तों, और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आई होप आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं। थैंक यू।